ट्विंकल, कीको इतना मेडिटेशन क्यों कर रहा है? उसको मेडिटेशन करते देख मेरे पेट के चूहों की टेंशन बढ़ गई। कुछ खा लेता हूँ। डोडो, मेडिटेशन करने से हमारे अंदर जो चीज बढ़ती है ना, उसे एक वर्ड में कहते हैं पावर। अच्छा, पर मुझे तो लगा था कि पावर तो खाने से मिलती है। डोडो, तुम्हारी बात भी सही है, मगर मेडिटेशन करने से हम अपनी पावर्स को सही तरीके से यूज कर सकते हैं। जैसे कि आज मैं इन वुडन प्लैंक्स को अपने 1 इंच पंच और किक से तोड़ने की प्रैक्टिस करूंगा। 1 इंच पंच और किक, वो क्या होता है? 1 इंच पंच और किक में हम सिर्फ 1 इंच की डिस्टेंस से अटैक करते हैं। कीको, तुम्हारे इस 1 इंच पंच और किक को 1 वर्ड में कहते हैं अल्टीमेट। वाह टोनी बॉस, देखा आपने? कीको के 1 इंच पंच और किक तो कमाल है। कमाल तुम दोनों छुटंकुओं के लिए होंगे, मेरे लिए तो सब हल्का सा रुमाल है। अब देखो मैं कैसे तुम दोनों चूजों को अपने 1 इंच पंच से हवा में उड़ाता हूँ। वाह टोनी बॉस, और मारो, मजा आ रहा है। ऐसा लग रहा है जैसे कि आप हमें 1 इंच पंच नहीं बल्कि 1 इंच मसाज दे रहे हैं। वाह वाह। सर्कस में नाचता जोकर है, टोनी बॉस आज से हमारा नौकर है। गेम ऑन। अब कीको के साथ गेम ऑन करें और एक्साइटिंग पावर मोड गेन करें। अगर आपने एक्सपीरियंस नहीं किया सेम, तो डाउनलोड करें गेम गूगल प्ले पर उपलब्ध। टोनी का मुक्का यानी हुक्का। कीको, ये देखो, हमें जापान में शुरू हुए पहले रोबोटिक ट्रेन में सफर करने के लिए कॉम्प्लीमेंट्री टिकट्स मिले हैं। रोबोटिक ट्रेन, वो क्या होता है? अयो रोबोटिक ट्रेन मतलब उधर ट्रेन का ड्राइवर से लेकर टिकट कलेक्टर कूली सब इंसान नहीं बल्कि रोबोट से होगा जी। वाओ, 2 वर्ड्स में कहूँ तो साउंड्स इंटरेस्टिंग। अरे वाह मेयर अंकल, ऐसी रोबोटिक ट्रेन में सफर करने का तो मजा ही कुछ और है। मजे से भी ज्यादा मजा, वेरी वेरी टू मच मजा। इसी बात पे कुछ खा लेता हूँ। वाओ, टोक्यो सिटी तो है 1 वर्ड में अमेजिंग। ओरी मोरी मदर, कितने सारे रोबोट्स हैं यहाँ पर। कुछ खा लेता हूँ। Thank you. Wish you happy and safe journey. आप क्या लेंगे सर? नींबू पानी में लस्सी मिला के दूध के साथ उबाला तो रायता फैल गया। I got it सर। आपको ब्लैक कॉफी चाहिए, राइट? ओरी मोरी मदर, कितने स्मार्ट रोबोट्स हैं यहाँ पर। आप क्या लेंगे डोडो? अरे, इन्हें तो हमारा नाम भी पता है। इसी बात पे पेस्ट्री खिला दीजिए। पेस्ट्री एक जंक फूड है, नॉट हेल्दी। हाँ? आपको एप्पल खाना चाहिए डोडो। डोडो,
ये रोबोट स्मार्ट होने के साथ साथ इंटेलिजेंट भी है। क्यों, सही कहा ना? अयो, इतना सुपर रोबोट्स को ये लोग कंट्रोल कैसे करते जी? मैं बताती हूँ। मैंने इंटरनेट पर पढ़ा है कि ये सारे रोबोट्स एक बहुत बड़े और हाईटेक कंट्रोलिंग स्टेशन से कंट्रोल होते हैं। फिर तो वहाँ पे अच्छी खासी सिक्योरिटी होगी, ताकि कोई इन रोबोट्स के कंट्रोलिंग सिस्टम से छेड़छाड़ ना कर सके। ट्रेन करे छुक छुक छुक, लोगों के दिल दहलाए धुक धुक धुक। ए, कौन हो तुम और यहाँ क्या कर रहे हो? मेरा नाम है जेजे, द स्टेशन मास्टर। रोबोट्स आने के पहले रेलवे स्टेशन मेरे अंडर में था, लेकिन अब रोबोट्स आने की वजह से मेरे बदले स्टेशन मास्टर एक रोबोट को बना दिया है। तो आखिर तुम चाहते क्या हो? बदला। तुम सबकी भलाई इसी में है कि अभी के अभी यहाँ से निकल जाओ। ट्रेन करे छुक छुक छुक, लोगों के दिल दहलाए थुक थुक थुक। खत्म हो गई तुम्हारी बारी, अब आई है स्टेशन मास्टर जेजे की बारी। इस रोबो कंट्रोलिंग स्टेशन में सिर्फ इन दोनों लिफ्ट से ही आया जा सकता है, लेकिन अब मैंने वो रास्ता भी बंद कर दिया। ट्रेन करे चुक चुक चुक, लोगों के दिल दहलाए धुक धुक धुक। ये हुई ना बात। अब डिस्ट्रक्टिव चिप के जरिए टोक्यो सिटी के सारे रोबोट्स मेरे कंट्रोल में आ गए। अब जो मैं चाहूंगा ये वही करेंगे। अपने फिंगरप्रिंट से डाल देता हूँ ताकि सिस्टम को मेरे अलावा कोई और ऑपरेट ना कर सके। अब इन रोबोट्स के जरिए ऐसी तबाही मचाऊंगा कि कोई मुझे रोक नहीं पाएगा। इन लोगों ने मुझे स्टेशन मास्टर की नौकरी से निकाला था ना, ठीक है, तो अब से मैं बन गया हूँ रोबो मास्टर। अब ये तबाही तभी रुकेगी जब मैं चाहूं, और वो मैं कभी नहीं चाहूंगा। गुनगुने पानी में अंडे डाल के तैरने का मन कर रहा है। हैं? सर ने कॉफी मांगी तो रोबोट ने थप्पड़ दे दिया। शायद पहले समझ में नहीं आई होगी। रुको, मैं समझाता हूँ। इन रोबोट्स को आखिर हो क्या गया है? ईश मम्मी, ये रोबोट्स तो हमारी तरफ ही बढ़ रहे हैं। टिम्पन्ना, कुछ करो, मुझे लट्टू की तरह नहीं घूमना। यही, not to fear when Tempo Anna is here. Yeah. टिम्पन्ना, मैंने बोला था कि लट्टू की तरह नहीं घूमना है, लेकिन तुम्हारी वजह से हम पोस्टर की तरह दीवार से चिपक गए। मम्मी बचाओ।
किको, बहुत सुना था तुम्हारे बारे में, आज देख भी लिया। यू आर गुड, लेकिन इतने भी नहीं कि मुझसे उलझ सको। अब सबसे पहले मेरे रोबोट्स तुम्हें मजा चखाएंगे, फिर ट्रेन में तबाही मचाएंगे। मेयर अंकल, ये सारे रोबोट्स अब सिर्फ मुझ पर अटैक कर रहे हैं। आप सबको यहाँ से निकाल के आगे वाली कोच में ले जाइए। तब तक मैं इन्हें लास्ट कोच में ले जाके लॉक करने की कोशिश करता हूँ। ओके किको, लेकिन तुम सुपर स्पीडो को क्यों नहीं बुला रहे हो? ये जगह इतनी छोटी है कि मैं उसे नहीं बुला सकता। लगता है अंधेरे में इन रोबोट्स को ठीक से दिखाई नहीं देता। तुम लोग यहाँ क्या कर रहे हो? टोनी बॉस को रोबोट से डर लग रहा था, इसलिए वो यहाँ छुप गए। अगले टनल के आने के बाद जब फिर से अंधेरा होगा ना, तब हम यहाँ से भाग सकते हैं। 1 मिनट, मैं देखता हूँ अगला टनल कब आएगा। R7, मुझे दिखाओ अगला टनल कितनी देर में आएगा। टोनी, अगला टनल 10 सेकंड में आएगा। गेट रेडी। किको, मैंने जितना सोचा था तुम मुझसे ज्यादा होशियार निकले, लेकिन देखते हैं तुम कितने रोबोट से लड़ सकते हो। तुम्हारी लड़ने की हिम्मत खत्म हो जाएगी, लेकिन मेरे रोबोट्स खत्म नहीं होंगे। ट्रेन करे छुक छुक छुक, लोगों के दिल दहलाए थुक थुक थुक। ओह नो, ये डोर ज्यादा देर तक इन रोबोट्स को नहीं रोक पाएगा। इन रोबोट से पीछा छुड़ाने का अब एक ही रास्ता बचा है। मुझे सुपर स्पीडो को बुलाना पड़ेगा। रफ्तार पे रफ्तार, R7 से निकले सुपर स्पीडो कार। सुपर स्पीडो, हमें इस आखिरी कोच से छुटकारा पाना है। जल्दी, फॉर्मूला नंबर 99। यस ब्रो, अप्लाइंग फॉर्मूला 99। जल्दी से इंजन की तरफ चलो सुपर स्पीडो, हमें इस ट्रेन को अगले स्टेशन पे रोकना है। यस ब्रो, लेट्स गो। स्टेशन सामने ही है, मुझे इस ट्रेन को अभी के अभी रोकना होगा। सब लोग जल्दी स्टेशन के बाहर निकल जाओ, क्विक। सभी इस तरफ चलिए। इन सारे रोबोट्स की चेस्ट पर पहले ब्लू लाइट जल रही थी, जो कि अब रेड हो गई है। लगता है इन्हें कोई कंट्रोल कर रहा है। हो ना हो, जरूर उस कंट्रोल टावर में कुछ छुपा है। चलो सुपर स्पीडो, जल्दी से उस कंट्रोल टावर की तरफ चलो।
Okay, bro. कीको और सुपर स्पीडो, टोक्यो सिटी में हर जगह सीसीटीवी कैमरास लगे हैं जिनको इस कंट्रोल टावर से बड़े आराम से एक्सेस किया जा सकता है। इसीलिए तुम लोग मेरी नजरों से बच नहीं सकते। अब दिखाता हूँ तुम्हें रोबोट्स की असली ताकत। ट्रेन करे चुक चुक चुक, लोगों के दिल दहलाए थुक थुक थुक। ये किस तरह के ट्रक्स हैं और ये हमारा पीछा क्यों कर रहे हैं? सुपर स्पीडो इन रोबोट्स की तादाद बढ़ती ही जा रही है। इन्हें रोकने के लिए हमें कैसे भी उस रोबोट कंट्रोलिंग टावर में जल्दी पहुंचना होगा। लेकिन कीको, इस हालत में मैं हिल भी नहीं सकता। सुपर स्पीडो को बचाने का अब एक ही रास्ता बचा है। थम जाए रफ्तार, R7 में समा जाए सुपर स्पीडो कार। अब फंसा कीको बॉक्स के अंदर। बहुत उछल कूद मचाई हुई थी। ट्रेन करे छुक छुक छुक, लोगों के दिल दहलाए थुक थुक थुक। कीको, अब से तुम हमेशा के लिए इस बॉक्स में कैद रहोगे और मैं रोबोट्स के जरिए पूरे टोक्यो सिटी में जी भर के तबाही मचाऊंगा। लगता है इस बॉक्स को तोड़ने के लिए मुझे अपने 1 इंच पंच और किक का इस्तेमाल करना पड़ेगा। सुनिए मिस्टर, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप इन रोबोट्स के जरिए आतंक मचाना बंद कर दीजिए। इससे बहुत ज्यादा तबाही हो रही है। कमाल है, जो मैं चाहता था वो हो रहा है, तो भला मैं क्यों रोकूं? तुम जेजे को नहीं जानते। आप जो कर रहे हैं वो रॉन्ग है। ठीक है, तो रॉन्ग को राइट करने के लिए कम एंड फाइट विथ मी। ट्रेन करे छुक छुक छुक, लोगों के दिल दहलाए थुक थुक थुक। मुझे जल्दी से इन सभी रोबोट्स को डीएक्टिवेट कर देना चाहिए। लेकिन ये डीएक्टिवेट हो क्यों नहीं रहे? कीको, ये रोबोट्स मेरे फिंगरप्रिंट के बगैर डीएक्टिवेट नहीं हो सकते। तुम्हें मेरा फिंगरप्रिंट तो नहीं मिलेगा, लेकिन हाँ, फुटप्रिंट तो जरूर मिलेगा। अब यहाँ पे मेरी जरूरत नहीं। ये रोबोट्स ऑटो डिस्ट्रक्शन मोड में खुद ही तबाही मचाते रहेंगे।
ट्रेन करे छुक छुक छुक, लोगों के दिल दहलाए थुक थुक थुक। अब लगता है सुपर स्पीडो को बुलाना ही पड़ेगा। रफ्तार पे रफ्तार, R7 से निकले सुपर स्पीडो कार। सुपर स्पीडो, हमें जेजे को भागने से रोकना है। लगाओ फॉर्मूला नंबर 68। ग्रेट आइडिया कीको, एक्टिवेटिंग फॉर्मूला 68। शैतान बच्चे की शैतानी को देख के खरगोश को याद आ गई उसकी नानी। मतलब? सर पहले में कह रहे हैं यू आर अंडर अरेस्ट। किको और सुपर स्पीडो की बहादुरी की वजह से रोबोट्स फिर से नॉर्मल हो गए हैं। और कल ये तस्वीर जब टोक्यो के अखबार में छपेगी तो सन सिटी का नाम पूरी दुनिया में और मशहूर हो जाएगा। हा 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 हा।